नमस्कार दोस्तों। एक बार जब देवताओं और असुरों ने समुद्र मंथन किया था, उसमें कई बहुमूल्य मणियाँ, रत्न और बहुत कुछ निकला था और लास्ट में अमृत निकला। उसको दैत्य लेकर भागने लगे। तब भगवान विष्णु ने अपना मोहिनी रूप बनाया और प्रकट हो गए। तब दैत्य उनके पास दौड़े चले गए और उनके रूप पर मोहित हो गए। देवी, तुम हमारा ये झगड़ा मिटा दो, हम तुम्हारे हर फैसले को मानेंगे। मोहिनी की वाणी ने दैत्यों को पागल सा कर दिया और उन्होंने वो अमृत कलश थमा दिया। तब देवता और दैत्य अलग अलग पंक्तियों में बैठ गए। विष्णु जी रूपी मोहिनी ने देवताओं को पिलाया अमृत और दैत्यों को मदिरा। वो नशे में इतने पागल हो गए। फिर मोहिनी वहाँ से अंतर ध्यान हो गई। तो दैत्यों को बाद में पता चला कि ये विष्णु की माया थी। बाद में शिव जी को इच्छा हुई उस मोहिनी रूप के दर्शन करने की। वो विष्णु लोक चले गए, विष्णु जी से विनती की। तब विष्णु जी दूसरे छोर से वही मोहिनी रूप में निकले। शिव जी उसे देखते ही पीछे पीछे चल दिए। आसक्ति में इतने पागल हो गए कि विष्णु की माया को ही भूल गए और जाकर मोहिनी के केस पकड़ लिए। तब शिव जी से छुड़ाकर मोहिनी अंतर्ध्यान हो गई। तब शिव जी का बिंदु सखलित हो गया। जहाँ जहाँ भी गिरा शिवलिंग का निर्माण हो गया। तब जाकर शिव जी का भ्रम टूटा। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें लाइक और कमेंट करें। हमारे आने वाले वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। आने वाले वीडियो की अपडेट बिल्कुल फ्री पा